वाह क्या स्टाइल है भाई साहब का, लेकिन ये तो स्टाइल लेने के देने पड़ गए। Paellera. Venga, que las 2 de la tarde. No, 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 no. अब जरा इस करतब दिखाने वाले भाई साहब को देखो, जो मगरमच्छ के मुंह में हाथ घुसर के करतब दिखा रहा था, लेकिन तभी अचानक एक बेवड़ा गिर जाता है, जिसके बाद तो ये डर के बौखला जाता है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। अब यार आपने ऐसा खेल तो जरूर देखा होगा जिसमें बैल के ऊपर बैठे हुए बंदे को टिके रहना होगा, लेकिन क्या आपने इसका न्यू वर्जन देखा है? नहीं ना, तो देखो। No, no. मतलब यार देख रहे हो लौंडे को कतई सांड बनने की कोशिश चल रहा है। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। कि तभी अचानक ऐसा हो जाता है। कमाल देखो। No, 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 no. असंभव, असंभव, बेचौद असंभव। DANGEROUS डंगर। Oh my God! Wow! Whee! Ah! Whee! Ah! तेरी माँ की चूत। एक्सक्यूज मी। हाँ जी। मेरे यहाँ चॉकलेट लग गई, हटा दोगे? हाँ बेटा, मन में लड्डू फूटा। एक सेकंड, क्या हुआ? आपके चॉकलेट लगी है क्या? हाँ जी। तो मैं हटा दूंगा ना यार। किसने लगा दिया आपके लिए चॉकलेट? खा रही थी तो लग गई। अरे कोई बात नहीं, वैसे भी बहुत क्यूट हो। से जो टूटे कोई सपना, जग जाओ लो पर्स दे दो। भैया क्या दो इनको। थैंक यू भैया। जग सुना सुना। बंसी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में।